क्या है ये क्या है, ट्रांसफार्मर है क्या? क्या हुआ था इसमें? ये आपका जो हवा आके पूरा उड़ा दिया पूरा ऑफिस को, आके आपको कस्टमर में आपके लाइन में ये पूरा टूटा दिया। तो अभी कहाँ कहाँ में करंट नहीं है आपका यहाँ में? आपका ये जगह में पूरा चिंपू चिंपू आपके जितना एरिया सब है, आपको गोपुर से लेके पूरा ये। तो कितना समय लगेगा बनाने के लिए? अभी रिपेयरिंग कर रहे हैं ना आप लोग, रिप्लेसमेंट कर रहे हैं? ये सर ये आप लोग क्या कर रहे हैं इसका? ये है। हम लोग 2 घंटा में लाइट रिस्टोर करने के लिए ट्राई करेंगे। तो ट्रांसफार्मर बचा है ना, डैमेज हो गया? ट्रांसफार्मर अभी बोल नहीं सकता है, अभी हम लोग वो जो स्टॉपर में जो गिरा है उसको अभी हम लोग रिस्टोर करने के लिए ट्राई कर रहे हैं। उसके बाद में ये जो फर्स्ट प्रेफरेंस हम लोग ये ट्राई करा कि कोविड हॉस्पिटल को लाइन सप्लाई देना है। बाकी लाइन अभी कोविड हॉस्पिटल में तो डीजी सेट से चल रहा होगा ना? डीजी साइड में चल रहा है, कल रात से चल रहा है वो पूरा। उसमें भी लोड ज़्यादा पड़ रहा है, इसलिए हम लोग रिस्टोर करेंगे। 2 घंटा में ट्राई करेंगे। तो काफ़ी लोग लगा के रखे आपने। हम देखा कि सड़क में रोड के लाइन वगैरह भी गिरा हुआ है ना? हाँ, लाइन पूरा गिरा है। यहाँ से मैक्सिमम कल साइक्लोन जो इस साइड में आया ज़्यादातर, उस साइड में थोड़ा कम है। पावर डिपार्टमेंट का कितना प्रॉपर्टी डैमेज हुआ, तार कितना डैमेज हुआ अभी तक? तार तो आपको विद्युत गया तो उस साइड में भी डैमेज हुआ है, तो पार्ट में बहुत सारा डैमेज है। दोनों उस साइड पूरा डैमेज है और इस साइड में ये डैमेज है और बाद ये साइड भी पूरा है। तो अभी हम लोग को पार्ट बाई पार्ट हम लोग लाइन प्रेफरेंस लेवल को देख के हम इंस्टॉल करने का ट्राई करेंगे। आप जूनियर इंजीनियर है? इंजीनियर ओके। ताहो एग्जैक्टली आप बता सकते हैं कैसा क्योंकि काफ़ी घर डैमेज हुआ लग रहा है जूली पूरा पंचायत में ना? चाहिए कल ऐसा हुआ था कि अराउंड 8:30 ऐसा को शाम का, तो उसमें थोड़ा आंधी तूफान जैसे हवा आया तो पूरा साइक्लोन टाइप में आके हमारा ये सारा पंचायत का एरिया में जो घर लोग है तो इन लोग पूरा आके हवा जो पूरा उकर के ले गया। अभी जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे भी टीना, काफ़ी सारा टीना है जो कि डैमेज हो गया। और हमारे यहाँ में अभी ये हमारे ये जोलंग पंचायत में 7 ग्राम सेगमेंट से रैतपुरम, ये आपका रिची हो गया, होका 1 हो गया, होका 2 हो गया, दात हो गया, दामी, जोलंग एंड बिरू, ये 7 ग्राम सेगमेंट में आज सुबह 5:30 बजे से हम लोग जो सर्वे किया है, लगभग 150 से 200 के ऊपर घर, सारा घर ये डैमेज है। और कल रात ऐसे भी हो गया कि आंधी तूफान का साथ में बारिश भी आ गया, तो बारिश आने का नाते अभी कपड़ा सपड़ा भीज गया, खाने पीने वाला चावल भी सारा भीज गया। तो हमारा यहाँ का जो लोकल है विलेजर्स है बहुत काफ़ी तकलीफें हैं अभी। और इस गवर्नमेंट का तरफ से या हमारे यहाँ ईटानगर EAC जो कि हम लोग का यहाँ का एडमिनिस्ट्रेटिव ये है, इंचार्ज है, वहाँ से अभी तक कुछ भी कोई भी नहीं आया। तो एटलीस्ट अभी का समय में आके तो हम लोग को थोड़ा बस्ती वाला को देखना है, तकलीफ वाला को थोड़ा स्टडी करके हम लोग को जो इमीडिएट रिलीफ मिल सकता है वो सबको अगर गवर्नमेंट की तरफ से देने से तो बहुत अच्छा बात है। तो मेरा भी अपील वही रहेगा कि अभी के लिए कुछ, अभी जैसे कि टीना होना भी अगर बाजार में भी जाने से नहीं मिल रहा है, क्योंकि सारा दुकान लोग बोलता है कि सुबह को ही सारा टीना जो सेल हो गया होता है। तो ऐसे वजह से अभी हम लोग का ये टीना जो रिपेयरिंग करने के लिए है वो तो हम लोग को बहुत तकलीफ हो रहा है। तो इसीलिए हमारा ये रिक्वेस्ट है कि स्टेट गवर्नमेंट से कि हम लोग को प्लीज़ आके थोड़ा मदद करने से ठीक है। अभी का समय में जैसे आपको टीना वगैरह देने से तो बहुत अच्छा है, क्योंकि अभी वो बाजार में भी अवेलेबल नहीं है। सब अभी कैसा है? आप लोग सुबह से घूम रहा है? अभी तो देख रहा है, सुबह तो बहुत
रास्ता जाने के लिए भी बहुत तकलीफ हो रहा था। किसी का इलेक्ट्रिक पोल गिर गया, किसी का ये सोलर लाइट गिर गया, किसी का केबल गिर गया, ऐसे माने बहुत घास का था। अभी तो थोड़ा देखने के लिए अच्छा हो रहा है। होने से भी अभी हमारा जो सोचा है, हमारा पंचायत का एरिया में देखता है, हम सुबह से घूम करके देखा है तो चिंपू का लोअर चिंपू ले करके यहाँ से ले करके ये जोली तक वो एरिया को पकातरा से लेकर के ये जगह, ये एक जगह में साइक्लोन जैसे उन लोग हुआ है। हम लोग का गंगा में नहीं हुआ, दूसरा जगह में वो कैपिटल में भी इतना नहीं हुआ। तो यहाँ देखने से तो पूरा किसी का घर को पूरा उठा करके माने किसी जगह में 200-300 मीटर में पैक करके रखा है। तो इसलिए हम लोग भी सोचा था, रात हो गया 8-9 बजे में हुआ है तो रात पब्लिक लोग पूर्ण कर रहा है तो हम लोग को भी जाने नहीं, मतलब अभी जाने नहीं मिल रहा था। तो अभी हम सुबह से 5 बजे से जा करके इधर घूम रहा है। तो उसका बाद में हमारा एडमिनिस्ट्रेशन लोग को जितना हमारा पंचायत का एरिया में जो दे वाला आज तो अभी भी आ करके क्या हुआ क्या नहीं हुआ पूछने वाला नहीं है। तो इतना पब्लिक लोग तकलीफ में हो रहा है। मार्केट में अभी हम जाने से बोलता है बम्बू भी नहीं मिल रहा है और टीना भी नहीं मिल रहा है। आदमी लोग इतना दो तकलीफ होकर के घूम रहा है। और उसका बाद में पानी मिलने के लिए तो अभी ये लाइन नहीं है, अभी खाने पीने के लिए भी तकलीफ हो रहा है। लाइन पूरा टूट गया, कोई पोल तो उठा करके फेंक दिया, ऐसे कोई सिचुएशन तो ऐसे हो गया। तो इस से हमारा जितना बोलने से हम तो हमारा इधर का विधायक को भी हम तो पूर्ण कर दिया। जैसे एडमिनिस्ट्रेशन को बुला करके थोड़ा ये हम लोग का पंचायत एरिया और किसी का डैमेज हुआ है तो उसको थोड़ा देखभाल करने के लिए हम वही बोला। गवर्नमेंट बोलता है घास लगाओ बोला है, अभी घास में हम लोग का आदमी उल्टा मादर होने के लिए चांस है। किसी का घर को पूरा घास गिरा करके ख़त्म कर दिया। तो ऐसे सिचुएशन में है। तो इस हिसाब से थोड़ा गवर्नमेंट देखना है। पब्लिक जब तक था होने से ही और एडमिनिस्ट्रेशन होने से भी जो ऑफिसर है इसी का ले रहता है। तो इसलिए थोड़ा ये ध्यान देने से अच्छा है। तो इतना हम लोग का ये ईटानगर नाहरलगुन का और रोड को भी हम लोग का इधर का आदमी लोग को घास गिरा था उसको सफा कर दिया। तो इसलिए थोड़ा आप लोग भी थोड़ा ध्यान देने से अच्छा है गवर्नमेंट लोग को। ये तेल मारने वाला है ना इन लोग ऑफिसर का सर। तुम टमाटर हो गया हमें देखना।
अभी तो सर आपका ऑफिस काम करने लायक ही नहीं है अभी, पूरा कंप्लीट हो गया। पूरा ऑफिस में ही जब पानी आ रहा है सब कुछ, तो आजकल का अंदर अगर बारिश आता है तो मैंने और भी डैमेज हो जाएगा। मैं देख रहा हूँ दिस इज एमडी ऑफिस, पूरा ऑलमोस्ट खत्म। मेरा तो ऊपर से भी पूरा खत्म, टीना पूरा ले गया। टी का पक मैनेजिंग डायरेक्टर। सर काफी डैमेज हो गया चेयरमैन साहब आपका ऑफिस। हाँ, कल रात में से हुआ था ना, बारिश हुआ है। कल 8 बजे को तूफान आया है और आज मैं सुबह देखा हूँ पूरा उड़ा के ले गया। ये तो लगता है आपका फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन का ऑलमोस्ट पूरा बिल्डिंग का छत उड़ के गायब हो गया ना। हाँ, ऑलमोस्ट ऊपर का जितना भी है ना टीना का बात पूरा उड़ा के ले गया। तो बस इस साइड में भी ऊपर से गिर करके कुछ डैमेज भी हो गया है, ऐसा है। ये टीना वगैरह जमा वापस मिला कि नहीं सर? मैं इसको अभी जमा कर रहा है, जितना भी डैमेजिंग पोर्शन है ना टीना है उसको अभी जमा करने दे रहा है। तो अभी तो ऑफिस तो शायद लगता नहीं है कि अभी ऑफिस कोई चलने लायक है। ऑलमोस्ट सारा रूम में पानी घुसा हुआ है, शीशा फूटा हुआ है। ऑलमोस्ट डैमेज हो गया। इसको इमीडिएट अगर मेंटेनेंस या रिपेयर नहीं करने से बैठने का लायक नहीं है। तो अभी स्टाफ लोग को काम करने के लिए सर अभी आपका पेपर्स वगैरह डॉक्यूमेंट्स वगैरह फाइल जो है उसको आप सेफ कस्टडी में ले रहे हैं ना? हाँ, उसको अभी और नीचे फ्लोर में ले जा रहा है जहाँ मैंने DTO चला रहा है ना, फिर आप DOTCL वाला में। DOTCL जो उसमें अभी सेफ्टी में उसे ले जा रहा है। मंत्री साहब आए थे सर, क्या बोला मंत्री साहब ने? हाँ, मंत्री साहब जरूर आकर के देखा है, उसका बाद पूरा एरिया देख लिया, डैमेजिंग को देख लिया। उसका बाद बोला जल्दी से एक DPR बना करके बना करके सरकार को भेजो, उनको भेजो बोला है। अभी स्टाफ लोग को डिमोरलाइज नहीं होने के लिए आपने कुछ प्रबंध किया सर? तो इसमें जब नेचुरल ऐसा हुआ, जैसे नेचुरल क्लाइमेटिक इफेक्ट, तो उसमें किसी का ये नहीं है, तो उसमें अपना अपना एक मोरल बोस्टिंग तो होना चाहिए। शिक्षक सब अपने आप में मतलब अलर्ट है सर, काम करने के लिए अभी तैयारी कर रहे हैं। रहेगा वो लोग। थैंक यू। और उसका बाद इसका जो ये तो 1980 का बना हुआ बिल्डिंग है ना, तो उसका ऊपर में हमने 2-3 दफ़ा प्रपोजल भेजा था सरकार को, उसको रिपेयर करना चाहिए, मेंटेन करना चाहिए। तो वो फाइल वगैरह अभी सरकार में पड़ा हुआ है। तो अल्टीमेटली अगर उस टाइम बनाया होता, आज इस प्रकार का हैपन नहीं होता था। हमें सरकार अगर उसको मेंटेनेंस या रिपेयर करने का फांड देता तो ये बहुत पुराना बिल्डिंग है और थोड़ा हवा मारने से चला गया। इसको रिपेयर करने का बहुत ज़रूरी है। सरकार को मैं प्रपोजल भेज रहा हूँ।